आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपनी वीडियो का नॉइज रिमूव कर सकते हैं। बहुत इजी है, कैपकट के अंदर आपने ये कैसे करना है। तो इस वीडियो को सबसे पहले मैं प्ले करता हूं। ये देखिए यहाँ पे इसके बैकग्राउंड पे काफ़ी नॉइज है। मेरी आवाज़ आपको कैसी आ रही है। पहले हम अपने क्लिप को सिलेक्ट करेंगे जिसके अंदर हमने नॉइज को रिमूव करना है। इधर आपको ऑडियो वाले सेक्शन के अंदर आना है। इसके बाद आपने डायरेक्टली थर्ड ऑप्शन पे आना है, नॉइज रिडक्शन पे। मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे एक और सबसे बेस्ट ऑप्शन है, वो है जी वोकल आइसोलेशन का। आपने इसको भी चेक कर देना है। अब मैं आपको प्ले करके चेक करवा देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरी आवाज़ आपको कैसी आ रही है। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक लाजमी कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।